अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम दोस्त अहबाब खैर खैरियत से होंगे और हमारी तमाम वीडियोस देखने का बहुत शुक्रिया। और आपके जब मैसेजेस आते हैं, कमेंट्स आते हैं तो बड़ी दिली खुशी होती है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप एक तवज्जो के साथ हमारे चैनल को साथ जुड़े हुए हैं। इंशाल्लाह हमने इसको एक एजुकेशनल सिस्टम के तौर पे हम इसको चला रहे हैं और इंशाल्लाह तमाम वीडियोस आपके लिए बहुत अहम वीडियोस होंगी। आज की बहुत अहम वीडियो है हमारी खांसी के ऊपर। बलगमी खांसी हो या खुश्क खांसी हो, खांसी के हवाले से बहुत ज्यादा परेशानी का शिकार हैं लोग, और खुसूसन वो मुआरिजीन जो बेशुमार अद्वियात देके तंग आ चुके होते हैं। खुश्क खांसी चूंकि वो उजलाती तहरीक में होती है, गले में उसके साथ हल्के हल्के छोटे छोटे जर्रात या ये कह लें कि छोटे छोटे वो जख्म नुमा छेद लग जाते हैं, जिसकी वजह से इरिटेशन होती है और बार बार गले में खराश की वजह से खांसी आती है। तो आज हमें इसका एक बड़ा आसान सा इलाज, अगर आप मेडिकेशन की तरफ आते हैं तो हमारा जो त्रियाकी सोजिश है, हल्दी सौंफ मुलट्ठी वाला नुस्खा बेहतरीन काम करता है। और उसके साथ साथ जो आप इस्तेमाल के लिए चीज साथ में देंगे वो आप दूध में गुड़ और सौंफ डाल के खुश्क खांसी के लिए ये पहली खुराक दें इंशाल्लाह। एक ही रात में इंशाल्लाह पहली खुराक में दोबारा खांसी नहीं आएगी। इसी के साथ साथ अगर बलगमी खांसी है तो उसका बड़ा एक आसान सा इलाज आपको बताता चलो। वैसे तो उसका इलाज 5 और 6 मलयन मिला के देंगे तो इंशाल्लाह ये खांसी बिल्कुल मुकम्मल तौर पे ठीक हो जाएगी। और दूसरा आपने क्या करना है कि अगर खांसी की शिद्दत बहुत ज्यादा है तो अदरक की छोटी छोटी काशें काट लेनी है आपने, और उसको आपने वो चम्मच जो होता है उससे आपने उसके अंदर छेद कर लेने हैं छोटे छोटे, शहद में डिप करके रखना है। एक काश आपने पकड़नी है और मुंह में डाल के चूस लेनी है। जो ही इंशाल्लाह चूसेंगे उसी दिन उसी खुराक पे इंशाल्लाह इससे मुकम्मल तौर पे फायदा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे इसको शेयर करें, लोगों को चैनल ज्वाइन करवाएं और इंशाल्लाह इससे भरपूर फायदा लें। नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह इसी मौजू के ऊपर, बलगमी खांसी क्यों होती है, खुश्क खांसी क्यों होती है, इसकी वजूहात क्या हैं, इससे बचना किस तरह से, इंशाल्लाह तफसीली वीडियो इसके साथ जारी होगी। अस्सलाम वालेकुम।